अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन खैबर मेल टू डॉन लाहौर से कराची की तरफ आने वाली है, जो कि 53 मिनट लेट है। तो ये भी पत्तों का इलाका है जहाँ से जो नहरें गुज़रती हैं। इन दोनों नहरों में से इन दोनों नहरों के ऊपर से इसने गुज़रना है। तो बड़ी स्पीड से गुज़रेगी तो बड़ा खूबसूरत मंजर पेश करेगी। तो जब ये आएगी तो मैं आपको लाइव दिखाऊंगा। तो मेरी वीडियो इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी तो इसे शेयर भी करना है और चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और बेल आइकन को ऑल प्रेस भी करना, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अल्लाह आपका हामी नासर हो। नाज़रीन, ये ट्रेन करीब आ गई है।